ये हमारे पास आ चुका है Realme Tech Live Buds T100। तो हम इसको अनबॉक्स करेंगे और फर्स्ट इम्प्रेशन इसका देखेंगे। बड बॉक्स, ये है हमारा बड्स। इसको अभी रखते हैं साइड में, देखते हैं अंदर क्या है। और यहाँ पे टाइप सी टू टाइप ए केबल, एक्स्ट्रा ईयर टिप्स और छोटी मोटी चिट कॉपी।